अस्सलाम वालेकुम। ईद का पैगाम दोस्ती के नाम। सूरज ढलने के बाद चांद उभरता है। एक दोस्त के बिना वक्त अधूरा सा लगता है। कहते हैं दोस्ती दिल से पैदा होती है, इसलिए वो दुख सुख का साथी कहलाता है। धर्म और जाति के रिवाजों को तोड़ता है, टूटे हुए रिश्तों को ये जोड़ता है। मेरे पास पैसा नहीं, रुतबा नहीं, ताकत नहीं, लेकिन वक्त आने पर एक दोस्त जरूर होता है। बचपन में मां पूछा करती थी, बेटा राम जा कहां रहा है? मां मैं चला रहीम के घर, ईद का बुलावा जो आया है। मां बोली, बेटा रुक, मैं भी साथ चलती हूं, आखिर तेरी दोस्त की मैं भी कुछ लगती हूं। बचपन से जवानी तक साथ बड़े हुए, एक दूसरे की खुशी और गम में शरीक हुए। अलग नहीं होंगे ये हंसते हंसते कहते थे, क्योंकि उस दोस्ती में राम और अल्लाह बसते थे। मगर वक्त और जमाना आगे बढ़ता है, क्या दोस्ती का मतलब भी कभी बदलता है? आज पता नहीं कल बताता हूं, कल आया नहीं कि सब कुछ भूल जाता हूं। तू मेरा दोस्त है, जो मांगा वो मिलेगा, लेकिन उसके बदले तू मुझे क्या दे सकेगा? मैं फोन नहीं उठाता, बात तू कब समझेगा? इतना सेंटीमेंट बन, अब क्या जोर जबरदस्ती करेगा? मेरा जन्मदिन था, तू भूल गया मेरे यार, इंस्टाग्राम पे विश किया एक बार नहीं बार बार। दोस्त तेरी शादी थी, बुलाया नहीं। व्हाट्सएप ग्रुप पे डाला, तूने पढ़ा नहीं। मुझे अकेला छोड़ दे, बहुत परेशानी में हूं। सच ये है, मुझसे दूर ही रहना चाहता है तू। मजाक करने और उड़ाने में बहुत फर्क है, ये तू नहीं समझेगा क्योंकि तू बेगैरत है। बहुत बड़ा हो गया और बहुत अमीर भी, नोटों की बारिश में बह गया तेरा जमीर भी, आखिर बदल ही गया, ये तो इंसानी फितरत है। इसलिए मैंने दोस्ती अब जानवरों से कर ली है। तेरे घर के दरवाजे तक मैं आ नहीं सकता, क्योंकि तेरा दरबान मुझे पहचान नहीं सकता। दुख सुख का साथी ये सब पुरानी बातें हैं, पीठ में छुरा फोकने वाला कोई करीबी यार ही है। माफी मांग लेता तो माफ भी कर देता, लेकिन तेरे दिए हुए जख्म मैं कभी भूल नहीं सकता। फिर भी ये मानता हूं तेरी गलती नहीं थी, कसूरवार मैं हूं क्योंकि उम्मीद मैंने रखी थी। ऊंचे मकाम पर है तू, सब तेरी वाह वाह करते हैं, क्योंकि अब तेरी दोस्ती सियासत खेलने वालों से है। सच कहा है किसी ने और मुझे भी यकीन है, सबसे बड़ा दुश्मन कोई गहरा दोस्त ही है। लेकिन उम्मीद पे दुनिया कायम है, दोस्ती आज भी एक सच्चा धर्म। इस ईद के मौके पर एक एहसान कर दो, दोस्ती के रिश्ते को कभी बदनाम ना करो। धोखा दे दिया दोस्त ने, लेकिन हर कोई वो ना करेगा। अगर एक ने दिए जख्म तो दूसरा मलम पट्टी भी देगा। जवानी महफिलों का एक खूबसूरत नज़्मा है, लेकिन बुढ़ापे के साथ अकेलापन भी आता है। उस वक्त एक भी दोस्त रह जाए, बहुत रातें बाकी हैं। कहोगे जिंदगी जीने की फिर से उम्मीद जागी। सूरज ढलने के बाद चांद उभरता है। एक दोस्त के बिना वक्त अधूरा सा लगता है। तो बने चाहे दुश्मन जमाना हमारा, सलामत रहे दोस्ताना हमारा। ईद मुबारक।